हाय गाइस, वेलकम टू द गुरु मूवमेंट चैनल। और आप देख सकते हैं आज हम अपना चैलेंज करने जा रहे हैं। ये है पुलाव, ये है देसी मुर्गा, पापड़ और ये है सैलेड और ये नमक है। और आज देखते हैं कौन जीतेगा और जो हारेगा उसको हमेशा की तरह पनिशमेंट। सो गाइस, चैलेंज बिगिन इन 3, 2, 1 गो। Wow, it's so yummy. Delicious. बाप रे, इतना जल्दी खत्म कर दिया तो।
फिर उनका भाई निकला, इतना जल्दी खत्म कर दिया। ग्रेवी सो नाइस। So spicy. तो गाइस मैं बड़े भैया हूँ इसका, तो कल हार गया था तो मैंने पनिशमेंट दिया था, इसलिए इसको छोड़ दिया कि ये जीत जाए। आज मैं पनिशमेंट दे दूँ, नहीं तो बुरा मान जाएगा, रोने लग जाएगा। ये झूठ बोल रहा है, ये हार चुका है इसीलिए ये झूठ बोल रहा है। ये खत्म करना है। फ्रेंड्स मुझे आना नहीं है, नहीं तो नाइस। गाइस ने एक चिल्ली तक नहीं छुआ। स्पाइसी था ये पहले से, चिल्ली क्यों नहीं तुम्हें? बहुत स्पाइसी था, ले
सो गाइस ये जीतने वाला था पर मैंने इसे जीतने नहीं दिया, पर मैंने हरा दिया डिलीवरी खा के। तो गाइस आप देख सकते हैं मेरे भैया का मुंह कितना बड़ा है। तो गाइस इस बार का पनिशमेंट कमेंट करें। इसमें बोला बहुत जल्दी खत्म कर दिया था, पर मैंने गाइस मेरे पास पानी भी था, मेरे पास नहीं पानी थी तभी खाने ना मैं पापड़ के बाद में कट गया पानी। तो तुमको पानी से बराबर तुम बराबर पानी से कैसे शुरू बोला पानी हम लोग के पास बराबर था एक गिलास, मेरे को कितने पहले पी लिया, सब चीज बराबर था। खानी तो ये सोचा था कि ये जीत जाएगा, इसने राइट जल्दी खत्म कर दिया तो टेस्ट नहीं लेके खाना भाई इसका गलती है। और इसमें मुझे प्यार हो अगली बार का, इस बार का नहीं, अगली बार का हमने कहा था पनिशमेंट कमेंट करने, कुछ लोगों ने कमेंट किया इस बार अच्छे से कमेंट करें तो पनिशमेंट करेंगे, तो पनिशमेंट होगा गाइस। तो कमेंट करें अगली बार क्या पनिशमेंट होती है और चैलेंज क्या होना चाहिए वो कमेंट कुछ लगा दिए हैं। Samo ka dito bilang. Ito ni Samo. Maganda lang din natin. So guys, जैसे कि मैं जीत गया और ये हार गया तो पनिशमेंट का टाइम है, तो ये सब तैयार। So guys आप देख सकते हैं आज का विनर ये है और हूँ मैं लूजर। So, अब मेरी पनिशमेंट की बारी, तो देखते हैं क्या है पनिशमेंट। So I am the winner. तो आज का विनर मैं हूँ, तो इसको पनिशमेंट मिलने जा रहा है। तो स्पेशल पनिशमेंट जिसको पसंद है और बिल्कुल पसंद नहीं है वो है तुलसी का इम्यूनिटी बूस्टर भी चाहिए इसको। तो ये इसको कभी खाता नहीं है, इसको बहुत कड़वा लगता है, तो इसको आज मैं एक खिलाऊंगा। और ये ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ एक बूंद वाला है, एक बूंद नहीं है, हम लोग उसको 3-4 बूंद खिलाने वाले हैं, आप देख सकते हैं। 3-4 बूंद नहीं खाना चाहिए इसे, ये इम्यूनिटी बूस्ट है, इम्यूनिटी ब्लास्ट कर देगा। तो ये पनिशमेंट के So guys अगर आप हेल्थ के लिए भी अच्छा है, इसका इम्यून सिस्टम बूस्ट होगा बहुत। So guys अगर आप इसे फास्ट फूड बहुत खा चुका अभी तक ये। अगर आप इसे 3-4 ड्रॉप डाल दीजिएगा तो इम्यूनिटी बूस्ट है, इम्यूनिटी ब्लास्ट हो जाएगा। देख के खाइएगा। तो गाइस ये देखिए तुलसी ड्रॉप। भाई दिखा मत, कॉपीराइट पड़ जाएगा। इसमें कॉपीराइट नहीं पड़ता। स्पून है, एक ड्रॉप बस भाई, काफी है। बस थोड़ा सा ए भाई बस, थोड़ा सा ये हार्ड रहता है थोड़ा। ये एक बूंद डालना रहता है, पर मैंने डाल दिया लगभग 10 बूंद 12 ड्रॉप्स आई थिंक सो। इसमें पानी में मिक्स कर दूंगा, उसके बाद पानी मिक्स करके पीना है इसको। आप कलर देख सकते हैं। कलर भी थोड़ा चेंज हो गया। इसको पीने के बाद तुरंत मैं पानी पी सकता हूँ। इसको पीने के बाद 10 सेकंड तक इसको पानी नहीं पीना। 10 सेकंड तक चल 10 सेकंड कम लगेगा। 20 सेकंड नहीं 10 सेकंड ही है। 20 सेकंड तो लग गया, इसको भी चाट ले। तो गाइस देखते हैं। तो गाइस इसमें पूरा मिक्स कर दिया मैंने ये तुलसी ड्रॉप। सो इसका हेल्थ भी बना रहेगा, डाइजेस्ट सिस्टम इसका अच्छा रहेगा। सो इसको पीना है।
गाइस आप देख सकते हैं आज का मेरा जाओ। पनिशमेंट, ये तुलसी ड्रॉप इम्यूनिटी बूस्टर। इतना बूंद डाल दिया कि थोड़ा लेमन वाटर जैसा लगा, थोड़ा कलर चेंज हो गया इसका। देख के लेमन वाटर लग रहा है, बाद में बहुत फटाक होने वाला है। चल रुक, 3 2 Two, 1 पी। गाइस ये उतना बुरा नहीं था, सही था। बुरा कुछ भी नहीं लगा। गाइस लाइक करें, शेयर एंड सब्सक्राइब। ये 10 ड्रॉप पे कुछ नहीं हुआ गाइस। अब कुछ बुरा नहीं नहीं, था। अब हो गया। अब चैलेंज कंप्लीटेड। सो देखते हैं। 1 2 3 4 5 हमको लगा था इसको कड़वा लगेगा 6 बहुत। 7 8 इसने चीटिंग 9 किया, नाक में 10 उंगली हाथ रख के नाक 11 बंद करके इसने पिया। 12 13 इसको फिर से पनिशमेंट मिलना 14 चाहिए, फिर से 15 2 ड्रॉप तो मिलना चाहिए। 17 रुको डाल। 18 19 20। सो गाइस चैलेंज कंप्लीटेड। ऐसा कुछ भी नहीं था कि नाक बंद के मैं पी नहीं सकता, बस मुझे पनिशमेंट कंप्लीट करना था। सो आई हैव कंप्लीटेड माय पनिशमेंट। सो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें अगर आपको आज का वीडियो अच्छा बस लगा हो बस तो। बस छोटू पानी पी ले। इसका हेल्थ कुछ ज्यादा अच्छा हो गया लगता है। 10 ड्रॉप्स पीने के बाद। ऐसे भी अब मैं जाके कुरकुरे खाने वाला हूँ, मुझका टेस्ट बदल गया है। कैसा था टेस्ट? तुलसी तुलसी कड़वा थोड़ा सा था। कड़वा है, मतलब टेस्ट कड़वा है, पीने में। So guys, like, share, subscribe and comment. Yeah, boy.